अगर आप बर्ड्स ब्रीडिंग और हेल्थ से मुतल्लिक टॉपिक्स पर वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए बर्ड्स किंगडम चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आपको मिले हमारी वीडियोस सबसे पहले, और ये बिल्कुल फ्री है। फ्रेंड्स, आज से कुछ टाइम पहले मैंने रेड आइज की क्रॉस ब्रीडिंग पे एक वीडियो बनाई थी और उसमें मैंने कुछ पेयरिंग्स बताई थी जो कि आप लगाएं तो आपको रेड आइज और उसमें से स्प्लिट्स वगैरह मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उस वीडियो में जो मैंने पेयरिंग्स बताई थी ना, मैंने वो पेयरिंग खुद भी अपने पास लगाई थी और आज उसका रिजल्ट आ गया है। उसकी जो ब्रीडिंग है वो मुकम्मल हो गई है, उसके चिक्स थोड़े बड़े हो गए हैं, वो दिखाने लायक हो गए हैं। ठीक है, तो मैं आज आपको जी इसकी प्रोग्रेस दिखाऊंगा उस पेयर की जो कि मैंने रेड आइज का क्रॉस में लगाया है। और मैंने यहाँ पे काफ़ी पेयर जो हैं वो क्रॉस में लगाए हैं और मैं आपको वो सारे पेयर दिखाऊंगा। तो इससे आपको आइडिया हो जाएगा कि आपने रेड आइज की क्रॉस ब्रीडिंग किस तरह लगानी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरी देखिएगा। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं हूं जुनैर अहमद, मेरे साथ है इरबाज एहसन। आप देख रहे हैं बर्ड्स किंगडम चैनल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप ये चिक्स देख सकते हैं, ये छोटे छोटे बच्चे ही हैं, ये अभी सेल्फ हुए हैं। ये कॉलोनी में बनवा चुका हूँ। ये कॉलोनी आपको मैं इंशाल्लाह किसी नई वीडियो में दिखाऊंगा। अभी मैं आपको सिर्फ ये दिखा रहा हूँ, ये चेक करें किस तरह ये नहा रहे हैं। यहाँ पे आगे ना ये देखें, ये गर्मी में ना इस तरह ये नहाते हैं। तो आपने इस तरह का जो सा पॉट है उनको लाजमी देना है ताकि वो नहा सकें। बर्ड इस तरह बड़ा खुश होता है, बड़ा अच्छा महसूस करता है नहा के। तो मैंने जी आपको कुछ टाइम पहले रेड आइज की क्रॉस ब्रीडिंग पे वीडियो बना के दिखाई थी। उस रेड आइज की क्रॉस ब्रीडिंग की वीडियो में मैंने आपको सारे पेयर बताए थे जो कि रेड आइज का क्रॉस में लग सकते हैं। मतलब कि रेड आइज के क्रॉस में आप स्प्लिट के साथ, आप ब्लैक आइज के साथ रेड आइज को किस तरह लगा सकते हैं, मैंने आपको सारा बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हुई तो आप काइंडली इसको पहले वीडियो को देख के आएँ, आपको ये वाली वीडियो बेहतर समझ आएगी। जिन्होंने वो वीडियो देखी हुई है वो बखूबी जानते होंगे कि रेड आइज की क्रॉस ब्रीडिंग किस तरह करवाई जाती है और उसके नतीजे में क्या रिजल्ट निकलते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको आज की इस वीडियो में उसकी क्रॉस ब्रीडिंग के बारे में नहीं बता रहा कि क्रॉस ब्रीडिंग किस तरह करवानी है, क्योंकि मैं वो बता चुका हूँ। तो आज मैं आपको जी इसके प्रूफ दिखाऊंगा। मैंने उस वीडियो में एक पेयरिंग की बात की थी कि अगर आप रेड आइज का मेल और ब्लैक आइज की फीमेल लगाते हैं, ठीक है, रेड आइज का मेल लगाना है और ब्लैक आइज की फीमेल लगानी है, तो उसके नतीजे में क्या रिजल्ट आएंगे। देखिए, उस वीडियो के अंदर जो मैंने आपको बताया था ना कि इसके लिए मखसूस रिजल्ट आ सकते हैं, तो आज जो उस पेयर ने ब्रीड किया है मेरे पास, उसके पास वही रिजल्ट आए हैं जो मैंने आपको उस वीडियो में बताए थे। उसमें मैंने बताया था कि अगर रेड आइज का मेल हो और ब्लैक आइज की फीमेल हो तो बच्चे जो उनसे रेड आइज भी आएंगे, ब्लैक आइज भी आएंगे। और जो ब्लैक आइज बच्चे होंगे ना वो बहुत काम के बच्चे होंगे। उसमें से मेल जो उनसे हैं वो सारे रेड आइज के स्प्लिट होंगे। और वही वैसा ही हुआ है, उसने रेड आइज बच्चे भी निकाले हैं, उसने ब्लैक आइज बच्चे भी निकाले हैं। लेकिन गर्मी के बायस किस्मत मेरी ज़रा ख़राब थी कि उसके बच्चे जो उनसे हैं वो सिर्फ दो ही निकल पाए हैं। एक रेड आइज निकला है और एक ब्लैक आइज निकला है। मैं आपको वो बच्चे भी दिखाता हूँ। और उसके अलावा मेरे पास यहाँ पे काफ़ी पेयरिंग जो हैं वो रेड आइज के क्रॉस में लगी हुई है, रेड आइज ब्लैक आइज के साथ, स्प्लिट्स के साथ। मैं आपको वो एक एक करके सारी पेयरिंग्स भी दिखाऊंगा ताकि आपको एक आइडिया हो सके कि भाई मैं किस पेयर को किस तरह लगा सकता हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं आ गया उस पेयर के पास जिसकी मैं आपको जी दिखाने वाला हूँ मटकी के अंदर। तो आप ये चेक कर सकते हैं, फीमेल बैठी हुई है ये मटकी के ऊपर, ठीक है। ये प्योर बजरी की फीमेल है ब्लैक आइज में, और वो बैठा हुआ है उसका मेल। तो ये बड़ा ही कमाल किस्म का जी मेल है, आपके सामने नज़र आ रहा है आपको। तो इसने जी ब्रीड की है बगैर देर किए। मैं आपको जी इसकी मटकी खोल के दिखा देता हूँ ताकि आप भाई कहेंगे यार ये उधर उधर की बातें कर रहे हैं। तो मटकी आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये मैंने मटकी के अंदर कैमरा किया हुआ है। आप देखें ये फीमेल बैठी हुई है, वो देखें एक रेड आइज का बच्चा है ये वाला, और वो उस तरफ आप देख सकते हैं कि ये ब्लैक आइज का बच्चा है, ठीक है। अब ये ब्लैक आइज का बच्चा है, मुझे फिलहाल जो है वो फीमेल महसूस हो रही है। अगर ये फीमेल हुई तो ये स्प्लिट नहीं होगी रेड आइज की। बहरहाल ये जो एक बच्चा निकला है ये प्योर रेड आइज है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मैंने जी वो पेयरिंग बता दी जो मैंने लगाई हुई थी। ये पेयरिंग और इस तरह की दिखाने का मकसद ये था ताकि आपको पता चल सके कि भाई जो बात की है उसमें वाकई रिजल्ट्स निकलते भी हैं। ये नहीं कि मैं सिर्फ आपको बताई जा रहा हूँ कि ये पेयर लगा लो, ये पेयर लगा लो। मैंने वो बाकायदा खुद पेयर लगा के देखे हैं। और इसके अलावा जो उनसे मैंने वो एक पेयर लगाया था ब्लैक आइज का, जो उनसे है वो मेल था और रेड आइज की फीमेल थी। लेकिन उस पेयर का जो है वो ब्रीड इतनी अच्छी नहीं हो पाई। उसने एग्स तो दिए, फर्टाइल भी हुए, लेकिन उससे बच्चे नहीं निकल पाए। तो मैं अनफॉर्चुनेटली आपको वो नहीं दिखा पाया। लेकिन मेरा प्लान था कि मैं दोनों जो है ना इस तरह के पेयर लगाऊं, मतलब कि रेड आइज का ब्लैक आइज के साथ। एक में मेल रेड आइज हो जाए, फीमेल ब्लैक आइज हो जाए, और एक में फीमेल जो है वो रेड आइज हो जाए और मेल ब्लैक आइज हो जाए, ताकि दोनों आपको रिजल्ट्स मिल सके। लेकिन मैं आपको उस पेयरिंग का भी रिजल्ट जो है ना वो यहाँ पे भी बता देता हूँ कि उस पेयरिंग का रिजल्ट क्या आएगा। अगर आप मेल लगाते हैं ना ब्लैक आइज का और फीमेल रेड आइज की, तो मेरे से भी लिखवा लें आपके उसमें से कोई बच्चा जो है वो रेड आइज नहीं आएगा, ठीक है। आप ये देख सकते हैं कि यहाँ मैंने ये बॉक्स लगाया हुआ था, मैंने ये बॉक्स अभी उतार लिया इसका। मैंने ये वीडियो बनाने के लिए ताकि ज़रा क्लियर नजर आए मेल।
तो उसमें मैंने आपको बताया कि कोई बच्चा जो सा है वो आपका रेड एस नहीं आएगा, लेकिन सारे मेल, मेरी बात याद रखिएगा, सारे मेल जो से हैं वो रेड एस के सप्लिट होंगे, फीमेल कोई रेड एस की सप्लिट नहीं होती। ठीक हो गया। तो आपको जी उम्मीद करता हूँ कि मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अब मैं आपको कुछ जो से हैं वैसे पेयर दिखाता हूँ जो मैंने क्रॉस में लगाए हुए हैं, और वो मुझे पहले जो से हैं वो रेड एस भी दे चुके हैं, स्प्लिट्स वगैरह बहुत दे चुके हैं। तो मैं कलोनी मैंने जो बनवाई है उसके अंदर मैंने माशाल्लाह काफ़ी वैरायटी रखी है, उसमें जी स्प्लिट्स बहुत किस्म के हैं। तो वो जब कलोनी आपको दिखाएंगे उसमें आपको बताऊंगा मैंने कि किसमें क्या क्या है। तो मैं आपको जी पेयर दिखाता हूँ, पहले मैं इसका बॉक्स लगा लूँ। तो फ्रेंड्स, आपको इसका बॉक्स लगाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये फीमेल, आपको शायद याद हो, ये फीमेल मेरी काफ़ी ना पुरानी फीमेल है, मैंने इसको आपको पुरानी वीडियोस में दिखाया हुआ है। ये फीमेल पहले लगी हुई थी एक पाइट के साथ, ठीक है। उसने इस पाइट के साथ 3 से 4 क्लच मेरे पास दिए हैं। इसने माशाल्लाह मेरे पास 10 से 15 बच्चे निकाले हुए हैं, ठीक है। इसके बच्चे मैंने काफ़ी अपने पास भी रखे हैं, मैंने सेल वगैरह भी काफ़ी कर दिए हैं। तो इसकी जो फीमेल का सीन इस तरह का था कि मैंने आपको पुरानी अपनी एक वीडियो में दिखाया था कि शायद आपको याद हो, इसका पेयर का मसला था कि बच्चों को ना फीड करवाते हुए लड़ते थे। तो वो मटकी के अंदर जाते हैं, तो वो मेल कहता है मैंने फीड करवानी है, फीमेल कहती है मैंने फीड करवानी है, तो वो उसमें लड़ते हैं। वो दोनों ने एक दूसरे को जो है ना सर में काफ़ी उन्होंने एक दूसरे के बाल नोच लिए हुए हैं। तो इसमें इस तरह का मसला था। तो मैंने इस फीमेल को जो है वो अलग कर दिया पट्ठों के साथ। तो ये जो है रेड एस का पट्ठा है, ये पट्ठा ही था, अब तो खैर ये माशाल्लाह जवान हो गया है। तो पट्ठे जो से मैंने सारे रखे हुए थे, उसमें यहाँ पे रेड एस का भी था, ठीक है। तो इसने जो सा है इस फीमेल के साथ पेयर बना लिया। मैंने देखा कि ये पट्ठों वाले केज में इसको मुसलसल दाना खिला रहा है, चोंच मिला रहा है, और ये साथ साथ बैठ रहे हैं। तो मैंने उसको उसी वक्त जो है अलग कर लिया इस पेयर को, और मैंने उस दिन ही इसको फीमेल को मटकी दी, और ये उसी दिन से जाना शुरू हो गई। आप देखें, एक दिन भी नहीं लगा इसमें मटकी चूज़ करने में, ठीक है। उसके बाद इसको मेरा ख्याल है चौथे दिन या तीसरे दिन जो है इसके एग्स आ गए थे। लेकिन मुझे डर ये था कि मेरा जो है वो काम पता नहीं कामयाब होता भी है कि नहीं होता, क्योंकि मैंने इस फीमेल को वो पुराने वाले पाइट के साथ जो है ना वो क्रॉस होते देखा था। तो मुझे था कि ये ना हो कि जो बच्चे अब निकालेगी वो सारे फिर ब्लैक एज निकले हैं, क्योंकि जो क्रॉस जो है वो पुराना पाइट के साथ हुआ है। लेकिन वो जो है वो इस मेल ने भी क्रॉस किया, तो इसका जो क्रॉस है वो बाद में चूंकि हुआ था, तो जो बच्चे हैं वो इसके मुताबिक आए, मतलब कि रेड एस की क्रॉस ब्रीडिंग के मुताबिक ही आया वो। तो ये जी मैंने आपको इसके बारे में बताना था, फीमेल के बारे में। अब मैं आपको जी कुछ पेयर्स दिखा देता हूँ अपने, जो कि मैंने क्रॉस में लगाए हुए हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये पेयर आ गए। फीमेल आप देख सकते हैं रेड एस की है, ठीक है, और मेल जो है रेड एस का स्प्लिट है, ठीक है। तो ये बच्चे जो है रेड एस भी निकालेगा और ब्लैक एस भी निकालेगा, स्प्लिट भी निकालेगा, ये सब कुछ निकालेगा, ठीक है। तो मैं आपको लेके चलता हूँ दूसरे पेयर पे। तो फ्रेंड्स, ये दूसरा पेयर आ गया। आप ये पेयर देख सकते हैं, फीमेल ब्लैक आइज की है, मेल रेड आइज का है। ये सेम वो पुरानी वाली पेयरिंग ही है। तो इसके बच्चे वही निकलेंगे जिस तरह मैंने आपको भी वो मटकी में दिखाए हैं, ठीक हो गया। तो अब जी आगे एक और पेयरिंग आप ये देख सकते हैं, मेल जो है वो ब्लैक आइज का है, फीमेल जो है वो रेड आइज की है, लेकिन मेल जो है ये भी रेड आइज का स्प्लिट है। तो मेरे पास इस वक्त कोई पेयरिंग नहीं लगी हुई जिसमें मेल प्योर जो है वो ब्लैक आइज का हो, लेकिन मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ कि अगर मेल जो है वो ब्लैक आइज का होगा ना, फीमेल रेड आइज की होगी, तो कोई बच्चा रेड आइज का उसमें नहीं आएगा। मैं ये वाली पेयरिंग भी लगा के इंशाल्लाह नेक्स्ट सीजन में आपको उसकी भी जो है ना क्रॉस ब्रीडिंग करके दिखा दूंगा, उसमें कोई इशू नहीं है। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, कुछ नया सीखने को मिला होगा, और आपको मेरा प्रूफ जो है वो भी आपने देख लिया है कि जो से मैंने क्रॉस ब्रीडिंग करवाई है उसका रिजल्ट क्या निकला है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। दुआ में याद रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।